फॉर्म नहीं भरना है बस। I'll tell you one. संदीप चौहान कौन है? यहाँ बैठ जाइए। फॉर्म नहीं भरना है बस। I'll tell you one. संदीप चौहान कौन है? यहाँ बैठ जाइए। सर नमस्कार, कैसे हैं? कल सर हाँ जी ठीक है। दो गोभी हेलो छोड़ो फॉर्म नहीं भरना है बस। I'll tell you one. संदीप चौहान कौन है? यहाँ बैठ जाइए।